जी नमस्कार दोस्तों। मेरा नाम विशाल है और जैसे मैंने पहले बताया था, पहले हमने एक प्रोडक्ट की जानकारी दी थी इससे पहले लिवर टॉनिक की। आज एक दूसरा प्रोडक्ट है जिसका नाम है डॉक्टर कफ सिरप। डॉक्टर कफ सिरप कैसे काम करता है और इसके फायदे क्या क्या हैं, इसके बारे में मैं आपको जानकारी देना चाहता हूँ। डॉक्टर कफ जैसे सूखी खांसी हो, बलगम वाली खांसी हो, उस पर ये काम करता है। किसी जैसे छोटा बच्चा हो या बड़ा हो या बुजुर्ग हो, इसको कोई भी आदमी यूज कर सकता है। खांसी, बलगम, उथू चढ़ना या जैसे दमे की प्रॉब्लम हो जाती है, दमे की बीमारी हो जाती है, उनके लिए बहुत अच्छी है ये। और ये आयुर्वेदिक सिरप है, इसका कोई नुकसान नहीं है। और जैसे पहले का टाइम था, लोग एलोपैथिक अंग्रेजी दवाइयाँ बहुत यूज करते थे। जो अंग्रेजी दवाइयाँ हैं वो हमारी बॉडी को नुकसान करती हैं। आपने देखा होगा घरों में कि छोटे बच्चे को अगर हम कोई खांसी जुकाम की दवाई दे देते हैं तो वो दवाई देते ही बच्चा सो जाता है, क्योंकि जो एलोपैथिक दवाइयाँ होती हैं, अंग्रेजी दवाइयाँ होती हैं, वो में एल्कोहल की मात्रा होती है, यानी कि ब्रांडी की मात्रा होती है। ये जो हमारी जो दवाई है ये आयुर्वेदिक है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट हैं। और गर्म पानी के साथ लेने हैं। जैसे हमने चाय बनाते हैं, एक कप पानी का लीजिए और उसमें 4 से 6 चम्मच इसके डालिए और इसको गर्म करिए। जैसे हम चाय पीते हैं वैसे ही हम इसको सिप करके थोड़ी थोड़ी करके चाय को पिएंगे तो हमारी खांसी 3 बार लेने से ही क्लियर हो जाएगी। और किसी भाई की अगर थोड़ी बहुत रह जाए तो 1-2 बार और लेने से, 1-2 डब्बी और यूज करने से तो उसकी सारी खांसी क्लियर हो जाती है। यानी कि सूखी खांसी हो, बलगम वाली खांसी हो, हर एक तरह की खांसी पे ये काम करती है। दोस्तों ये था प्रोडक्ट हमारा डॉक्टर कफ सिरप। इसको ज़्यादा से ज़्यादा यूज करें और इसका बेनिफिट लें। दोस्तों जो भाई मेरे चैनल पे नए हैं वो इस वीडियो को लाइक करें और बेल का आइकन दबाएं, सब्सक्राइब करें ताकि जो मैं लेटेस्ट वीडियो बनाऊं उस वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों।